شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد محترم حضرات و خواتین اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہے کہ ہم رمضان کے ان مبارک دنوں میں ہیں آج کون سی رات ہے کتنی رات 17 18 تو 17 اس لحاظ سے ہمارے پاس یادگار رات ہے کہ 17 جنگ بدر جس میں ہوئی تھی 17 رمضان جس میں جنگ بدر ہوئی وہ رمضان کی 17ویں تاریخ تھی اور ہم لوگ جو باتیں سن رہے ہیں صحابہ اکرام نے جو برداشت کیا وہ برداشت کرنے کی کیا کارن تھے کیا اسباب تھے کیا ریزنز تھے تو ہم نے سنا کہ سب سے پہلے توحید کی دولت تھی توحید یہ سب سے مقدم چیز ہے یوسف علیہ السلام جیل میں رہے توحید ہی کی دعوت دی توحید ہی سب سے پہلے غار میں تھے ابو بکر اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہی بات کا ان اللہ معنا اللہ ہمارے ساتھ ہے تو توحید پرست ہر جگہ سنبھال لیتا ہے مصیبتوں کو فیس کر لیتا ہے اگر توحید نہ ہو تو مشکل ہے تو پہلی چیز توحید تھی دوسری چیز جو ہم نے کل کے درس میں سنا پرکشش قیادت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو صحابہ کو لیڈ کر رہے تھے آپ ایک اچھا نمونہ تھے اپنے اخلاق میں اپنے اوصاف میں اپنے کردار میں کوئی داغ دھبا آپ پر نہیں تھا لوگ جان فدا کرتے تھے آپ پر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ بلند پایا اخلاق تھے جن کو سن کر صحابہ اکرام صبر کرتے تھے تو جیسے ابو جہل کی بات کل ہم نے کہا کہ ابو جہل نے کہا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے ہم سے کوئی دشمنی نہیں دشمنی یہ ہے کہ انہوں نے نبوت کا دعویٰ کیا ہمارے پاس وہ نہیں ہے تو بس یہی مشکل ہے تو ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمن نہیں ہیں اللہ کے نبی نے جو دین لایا ہے اس سے ہم دشمنی کرتے ہیں تو اس کے بعد ہم نے کل کے درس میں سنا کہ عبی بن خلف جس نے بار بار اللہ کے نبی سے کیا کہتا رہا میں آپ کو قتل کروں گا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بہت سننے کے بعد کیا بولے میں تمہیں نہیں جی قتل منجے کریں گے سو میں تمہیں قتل کروں گا تو ویسا ہی موقع آیا احد کی جنگ میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چھوٹے سے تیر سے اس کی طرف پھینکا جو اس کی لوہے کی ٹوپی اور لوہے کے ڈریس کے بیچ میں جو خالی جگہ تھی بس چھوٹی سی خالی جگہ وہاں وہ لگا صرف ایک خراش آئی خراش معمولی لکیر اس لکیر سے لے کر وہ ایسا چیخنے لگا جیسے گدھا چیختا ہے بولا قتلنی محمد محمد نے مجھے قتل کر دیا تو لوگوں نے دیکھ کر کہا کہ ارے کیسی پاگل سی باتیں کرتے ہو کہاں ہے صرف ایک لکیر ہے بس خراش ہے بولا کہ اگر محمد مجھ پر تھوک بھی دیتے تو میں مر جاتا تو اللہ کے اس دشمن کو بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کی سچائی کا اتنا یقین تھا دیکھیں اس کے بعد وہ کہتے ہیں یہ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ شخصیت تھی جس سے لوگ متاثر تھے اسی لیے کہتے ہیں آپ کی صورت ہر جسم کا حوالہ تھی اور آپ کا وجود ہر دل کے لیے مقناطیس تھا آپ ہر ایک میگنیٹ کی طرح ہر ایک کی طرف کھینچے جاتے تھے تو اسی لیے کہتے ہیں کہ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک واقعہ بتلایا گیا تو ہم لوگ صرف یہ باتیں سنتے ہیں سمجھتے ہیں کہ شاید وہ زمانہ ایسا رہا ہوگا لیکن آپ سنیں گے تو تعجب ہوگا کتنی قربانیاں کتنے مار کتنی گالیاں کتنی اذیت برداشت کر کے ہم آج مسلمان بن کے مسجد حفیظیہ میں بیٹھے ہیں یہ اسلام ہمارے تک آنے کے لیے کتنا خون بہا ہے
कितने लोग बेवा, कितनी औरतें बेवा हुई हैं, कितने बच्चे बेवा यतीम हुए हैं, कितने लोग शहीद हुए हैं, तब जाकर आज मैं और आप मुसलमान हैं। तो इस इस्लाम को बचा लेना हमारी जिम्मेदारी। अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु, उनको ये एक मर्तबा बहुत लोगों ने मारा। उतबा बिन रबिया, उसने जूते लेकर मारे। किसे? अबू बकर रजी अल्लाह अन्हु। अबू बकर कौन है? जो जन्नत के आठों दरवाजे से जिनको बुलाया जाएगा। अबू बकर कौन है? जन्नत के आठों दरवाजे से उनको बुलाया जाएगा। अबू बकर उनको जूता लेके मार रहा है, उतबा बिन रबिया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मस्जिद की तरफ बहुत सारे लोगों के घर के दरवाजे खुलते थे। अल्लाह के नबी ने कहा कि सबके दरवाजे बंद कर दिए जाए सिवाय अबू बकर के। इल्ला खौखतु अबी बकर, अबू बकर वह है जिनको लोगों ने जूता लेके मारा। कभी आपको किसी ने मारा? लेकिन फिर भी हम किसी को बर्दाश्त करने को तैयार नहीं। अपने अंदर कुव्वत बर्दाश्त होनी चाहिए। सामने वाला नादान हो सकता है, बेवकूफ हो सकता है, अहमक हो सकता है, फूलश मुट्टाल क्या बोलेंगे हम, कैसे भी हो सकता है, आप उसे बर्दाश्त करें। अगर सामने वाला जैसे है वैसे हम भी हो जाए तो क्या होगा? कोई फर्क बाकी नहीं रहेगा उसमें और हम में, कोई फर्क बाकी नहीं रहेगा। तो कहते हैं अबू बकर रजी अल्लाह अन, जिनको उतबा बिन रबिया ने जूता लेकर मारा, चेहरे पर मारा और फिर पेट पर चढ़ गया। जैसे मैंने कहा कि कैफियत ये थी कि चेहरे और नाक का पता नहीं चल रहा था, मालूम नहीं पड़ रहा था कि अबू बकर की नाक कहाँ है, चेहरा कहाँ है, बिल्कुल खून से बिल्कुल गोश्त ये हो चुका था। तो बनू तैम के लोग, उनके कबीले को लोग आए, अबू बकर को कपड़े में लपेटा, लपेटने के बाद घर ले गए। सारे लोगों को यकीन था कि अबू बकर जिंदा नहीं बचेंगे, इतने मार पड़ी है कि अब जिंदा नहीं बचेंगे। तो बेहोश थे, जबान नहीं खुल रही थी, और जबान जब खुली तो सबसे पहले ही पूछा कि मुझे तो लोगों ने इतना मारा है लेकिन नबी कहां है? होश आया तो सबसे पहले क्या पूछा? अल्लाह के नबी कहां है, सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। कहा कि नबी कहां है, होश आया तो सबसे पहले यार गार नबी को पूछा कि नबी कहां है। तो वहां जो लोग थे, जो कबीले के लोग, उनको बड़ा गुस्सा आया, अरे उनकी वजह से लोगों तूने इतना मार पड़ा है, अब जब होश में आए तो पूछ रहे हो कि मोहम्मद कहां है, उन्हीं की वजह से तूने मार तुमने खाए हैं। तो कहते हैं मलामत की, और अबू बकर की जो मां थी उनका नाम था उम्मुल खैर, उम के माने मदा, खैर के माने भलाई, भलाई की अम्मा, भलाई की मां उम्मुल खैर। तो अम्मा से वो कबीले के लोग बोले देखो अबू बकर वो कुछ खिला पिला दो बस खलास, हमको गुस्सा आ गया, हम जा रहे हैं। वो इतना मार खाने के बावजूद भी पूछ रहे हैं कि मोहम्मद कहाँ है। तो जब वो तन्हा रह गई तो उन्होंने अबू बकर से कहा कि जरा कुछ खा लो पी लो। तो फिर भी वही पूछने लगे अम्मी से कि अल्लाह के नबी कहाँ है। तो उम्मुल खैर ने कहा कि मुझे तुम्हारे साथी का कोई पता मालूम नहीं, साथी कौन? अल्लाह के नबी। अबू बकर की मां ने कहा कि मुझे नहीं मालूम तुम्हारा साथी कहां है, मोहम्मद कहां है। अबू बकर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा कि ऐसा करो, अपनी मां से बोल रहे हैं, उम्मे जमील के पास जाओ। कहां जाओ? उम्मे जमील के पास जाओ, उनको मालूम रहेगा। उम्मे जमील कौन है? हजरत उमर की बहन है जो मुसलमान हुई थी, आपको मालूम, उम्मे जमील बिनते खत्ताब, उनके पास जाओ, उनको मालूम होगा कि अल्लाह के नबी कहां है, और दरियाफ्त करो। तो उम्मुल खैर माँ है, बेटा अबू बकर है, तो माँ बाप बेटे के लिए कुछ भी करते हैं, बच्चों के लिए कुछ भी कर सकते हैं, जरा गुस्सा हो जाते हैं लेकिन बच्चे के लिए माँ बाप क्या करते हैं, कुछ भी करते हैं। तो उम्मुल खैर बोली अच्छा चलो ये भी कर लेंगे। उम्मे जमील के पास गई,
जाकर पूछा कि अबू बकर, तुमसे मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह के बारे में दरियाफ्त कर रहे हैं कि मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह कहाँ है। तो उमर की बहन उम्मे जमील ने क्या जवाब दिया सुनिए। उन्होंने कहा, ना मैं अबू बकर को जानती हूं ना मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह को जानती हूं। क्या कहा उन्होंने, मुझे अबू बकर भी नहीं मालूम, मोहम्मद बिन अब्दुल्ला भी नहीं मालूम। देखा आप कितना सेंसिटिव था वो जमाना, कितना राजदाराना जिंदगी में जीना पड़ता था कि मालूम नहीं होता था कि ये कौन है, इनका क्या ताल्लुक है, मैं कौन। अगर जरा भी भंक लग जाती तो कत्ल वगारत गिरी अजियत रसानी शुरू हो जाती। तो उमर की बहन ने एक जवाब दिया, कहा ना मैं अबू बकर को जानती हूं ना मोहम्मद बिन अब्दुल्ला को जानती हूं, हां अगर तुम मुझे अपने बेटे के पास ले जाओ तो हो सकता है मैं कुछ करूं। क्या कहा उन्होंने, तुम डायरेक्ट मुझे अपने बेटे के पास ले जाओ, हो सकता है कि मैं कुछ करूं। तो जैसे ही अबू बकर के पास आई चीख पड़ी, हालांकि वो जानती थी अबू बकर, अबू बकर की मंजिलत को जानती थी, चीख पड़ी और कहने लगी, जिस कौम ने आपकी हालत बनाई है वो यकीनन काफिर कौम है, मुझे उम्मीद है कि अल्लाह ताला उनसे बदला लेगा। अबू बकर ने पूछा, रसूलुल्लाह कहाँ है, उनके साथ क्या हुआ, मुझे तो इतना मारा लोगों ने, अब अल्लाह के नबी क्या है। तो उम्मे जमील ने कहा कि तुम्हारी अम्मा सुन रही है, वो अभी कहा कि तुम्हारा, वो मुसलमान नहीं हुई थी, तुम्हारी अम्मा सुन रही हैं। तो अबू बकर ने कहा, कोई बात नहीं, मेरी माँ कुछ नहीं करेगी, कोई बात नहीं है। तो उम्मे जमील ने कहा कि आप सही सालिम हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सही सालिम हैं। फिर अबू बकर ने पूछा कि कहाँ हैं, बोला कि वो दार रकम में है, मक्के में एक सीक्रेट घर था जहाँ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पनाह लेते थे, बोला कि वो दार रकम में है। तो फिर अबू बकर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने अल्लाह की कसम खाई, अल्लाह की कसम खाकर कहा, ना मैं खाऊंगा ना पीऊंगा जब तक मैं अल्लाह के नबी को इन आंखों से देख न लूं, सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम। देखा आपने क्या मोहब्बत होगी, क्या जज्बा होगा, जख्मों से तड़प रहे हैं लेकिन नबी को देखने की चाहत है, सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम। तो उसके बाद ये दो औरतें जो थी, उम्मुल खैर अबू बकर की माँ और उमर बिन खत्ताब की बहन, दोनों रुकी और जब थोड़ा अंधेरा छा गया, लोग अपने अपने घरों में चले गए, आमद और रफ्त खत्म हो गई, तो दोनों औरतों के कंधों में टेक लगाकर जमीन पर घिसटते हुए अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु निकले और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पहुंचे। तो ये दूसरी चीज थी, ये मोहब्बत थी, ये जान इसारी थी। तो मालूम यह होता है कि अगर आपके अंदर एक कैपेसिटी है, ये आपके अंदर ये क्वालिटी है कि आपके ऊपर कोई दाग धब्बा नहीं है तो लोग आपके साथ चलेंगे, लोग आपको अपना कायद और पेशवा मानेंगे, लोग आपको अपना लीडर मानेंगे। शर्त है कि आपका दामन पाक हो, आपके दामन पर धब्बे ना हो, आपके दामन पर बदअखलाकी के धब्बे ना हो, किसी औरत का स्कैंडल ना हो या किसी किसी की जायदाद आपने और मैंने हड़प ना कर ली हो, हमारे अंदर गबन धोखा दूसरों की तकलीफ देना ऐसी बातें ना हो तो लोग आज भी हमारे साथ चलने को तैयार हैं। ये नबी की शख्सियत है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो इतनी पाक है। ये दो चीजें थी। तीसरी चीज जो यहां बताई गई वो ये कहते हैं कि आखिरत पर ईमान। इतनी सारी मुसीबतें बर्दाश्त करने के बाद सहाबा कराम के पास ये था कि दुनिया जैसे भी गुजर जाए आखिरत में तो मिलेगा, अल्लाह के लिए जो भी चीज हम यहां छोड़ेंगे वो आखिरत में मिलेगी। नींद आपने छोड़ा, अभी जा सकते हैं आप घर में जाके कपड़े निकाल के आराम बेड पे पड़ सकते हैं, लेकिन आपने उसे कुर्बान करके यहां बैठे इस यकीन के साथ, यहां जो मैंने खर्च किया आखिरत में मिलेगा, जन्नत में मैं आराम करूंगा, जन्नत के महल में आराम करूंगा, ये सारी सारी सारा आराम वहां मिलेगा। तो आखिरत पर ईमान ये ऐसी चीज थी जो एहसास जिम्मेदारी की तकवीत का बाइस थी। मतलब ये
कि एक मर्तबा उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने खलीफा बनने के बाद कहा कि अगर एक ऊंट भी दरियाए दजला के किनारे अगर मर जाता है तो उमर से अल्लाह पूछेगा कि ये कैसे हुआ। तो आपके अंदर एहसास जिम्मेदारी होना चाहिए। आप घर के बड़े हैं तो घर के जितने अफराद हैं, जितने मेंबर्स हैं आपके फैमिली में, आप हेड ऑफ द फैमिली हैं, तो आपको एहसास होना चाहिए कि मेरे खानदान के अंदर बच्चा अगर बिगड़ता है, बीवी अगर उसके अखलाक खराब होते हैं, अल्लाह मुझसे पूछेगा, मैं अल्लाह ताला के पास जवाब दूंगा। इसलिए मुझे सीधा रहना चाहिए। अगर मैं सीधा रहा तो सारे लोग घर के सीधे रहेंगे। इसीलिए अरबी शायर ने कहा इज़ा कान रब्बुल बैती, अगर घर का बड़ा, अगर वह घर का बड़ा ज़ारिब तबली तबला बजाएगा तो सारे घर वाले डांस करेंगे। समझ में आया अरबी शेर? ज़ारिब तबली, हेड ऑफ द फैमिली अगर क्या करेगा, तबला बजाएगा तो सारे घर वाले क्या करेंगे, नाचेंगे। तो आप तबला बजाने वाले ना बने। आप गौर करें कि कहीं तबला तो नहीं बजा रहे हैं, आपके तबला बजाने से सारे घर वाले नाच रहे हैं। तो आपको एहसास जिम्मेदारी होनी चाहिए। इसीलिए कहते हैं आखिरत पर ईमान जो आदमी को हमेशा सीधा रखती है और उसे सीधी राह पर चलाए रखती है। तो यहां उन्होंने चौथी बात यह कही, उससे पहले शायद एक और बात भी हमारे साथ थी। बरकत, चौथी बात पे उन्होंने कहा, तीसरी बात एक बात हमारे साथ थी, पहली अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा, तीसरी बात एक उन्होंने कहा कि एहसास जिम्मेदारी, रिस्पॉन्सिबिलिटी, आपको एहसास जिम्मेदारी है। जो भी जिम्मेदारी अल्लाह ने आपको दी है, कुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मसूलुन अन रईयतिह, आदमी अपने अंडर जितने लोग हैं उनका वो जिम्मेदार है। तो आपके अंदर एहसास जिम्मेदारी होनी चाहिए। चौथी चीज जिसके बारे में कहा कि आखिरत पर ईमान, हमने सुना कि आखिरत पर ईमान नहीं है तो आदमी कुछ भी कर सकता है। आखिरत पर ईमान क्या है? आखिरत पर ईमान मुझे आपका पैसा हराम लेने से बचाता है। बोला अरे यहां का रत्ती वहां का हत्ती, मैं कैसे लूंगा, मैं दे नहीं पाऊंगा, इसीलिए मैं नहीं लूंगा, किसी से कुछ नहीं लूंगा, हराम हराम नहीं लूंगा कहीं अल्लाह मुझे पकड़ ना ले, किसी को सताऊंगा नहीं अल्लाह मुझे पकड़ लेगा। यानी मिनट मिनट उसका कहा उधरता आखिरत पर, ये कैसा दिन आने वाला है जहां मुझे हर लफ्ज हर हरकत का जवाब देना है। जवाब दही वली मन खाफ मकाम रब्बिही जन्नतान, एक चीज उनमें थी आखिरत पर ईमान। चौथी चीज, पांचवी चीज इसके बारे में कहते हैं, ये जो हालात गुजर रहे थे साहब इकराम पर, सताए जा रहे थे, लोग मारे जा रहे थे, गर्म रेत पर लिटाए जा रहे थे और लोगों को घरों से बाहर कर दिया जाता था, इन हालात में कुरान मजीद की आयतें नाजिल होती थी। जैसे जैसे कुरान मजीद की आयतें नाजिल होती थी सहाबा को हिम्मत आती थी, उनके दिल को सुकून मिलता था, उनके दिल को सुकून मिलता था। छोटी छोटी आयतें नाजिल होती थी, जैसे अल्लाह ताला ने कहा अम हसिबतुम मन तदखुलुल जन्ना वलम्मा यातिकुम मथलुल लदीना खलौ मिन क़ब्लिकुम मस्सतहुमुल बासा वज़्ज़र्रा वज़ुलज़िलु हत्ता यकूलर रसूल वल्लदीना आमनू माहू मता नस्रुल्लाह अला इन्न नस्रल्लाह करीब। क्या ये लोग, तुम समझते हो, तुम समझते हो कि जन्नत में चले जाओगे, अल्लाह आपको ऐसे ही जन्नत में डाल देंगे, हालांकि अभी आप पर वो हालत नहीं आई जो पहले लोगों पर आई थी। पहले लोग सख्तियों और बदहालियों से दो चार हुए, इतनी सख्तियां आई कि उन्हें झंझोड़ कर रख दिया गया, इतनी मुसीबतें उन पर आई, यहां तक कि वो रसूल और जो लोग ईमान लाए थे बोल उठे कि अल्लाह की मदद कब आएगी। आज सेम सिचुएशन है, 40,000 के लगभग लोग शहीद हो चुके हैं, नहीं बच्चे बूढ़े। आज हम भी सोचते हैं अल्लाह कब ये गजा के हालात बदलेंगे, फलस्तीन के हालात बदलेंगे, 10, 15, 20, 25, 30 बढ़ते जा रही आदत, नहीं 40,000 के लगभग लोग बिलकते हैं, तड़पते हैं, हमसे देखा भी नहीं जा रहा, हाँ ना वो हम देख सकते हैं, लेकिन हमारे हाथ
हम कुछ कर भी नहीं सकते हैं सिवाय दुआ की, अल्लाह ताला से सिर्फ दुआ कर सकते हैं। और बिल्कुल यही हम पूछते हैं, या अल्लाह फिर अल्लाह ताला की मदद कब आएगी, अल्लाह ताला कब वहाँ के हालात बदलेंगे। अल्लाह आलिम है, खबीर हैं, अल्लाह ताला सारे मामलात को जानते हैं। जितने हम मेहरबान हैं उससे ज़्यादा अल्लाह मेहरबान है, वो रहमान है और रहीम है, अल्लाह ताला से ज़्यादा रहमान है। तो कहते हैं उन हालात पर कुरान मजीद की ये आयतें जो नाजिल होती थी, उन आयतों की वजह से भी सहाबा इकराम को बड़ी हिम्मत मिलती थी, बड़ी हिम्मत मिलती थी। इसी तरह छठवीं चीज़ उन्होंने बयान किया कि इन सारी बातों के बावजूद कुछ कामयाबी की बशारतें सहाबा इकराम को मिलती थी। आप तादाद में कम हैं, आप लोग सताए जा रहे हैं, आप लोग मजलूम हैं, लेकिन डरो नहीं, अंजाम तुम्हारे हाथ में। देखा, हम लोग इतनी मायूसी के बावजूद हमेशा अल्लाह ताला से हुस्न ज़न रखना चाहिए, हमारा रब हमें बेयारो मददगार नहीं छोड़ेगा, फ्यूचर हमारा है, अल्लाह ताला ने हमारे लिए लिख दिया है। अल्लाह ताला ने कह दिया कि अल्लाह के नेक बंदे गलबा पाएंगे। इसकी बहुत सारी चीज़ें कुरान मजीद में, बहुत सारी आयतें नाजिल हुई, उन्होंने कुछ आयतों का जिक्र किया। وَلَقَدْ سَبَقَتْ كَلِمَتُنَا لِعِبَادِنَا الْمُرْسَلِينَ إِنَّهُمْ لَهُمُ الْمَنْصُورُونَ وَإِنَّ جُنْدَنَا لَهُمُ الْغَالِبُونَ, मेरी फौज गलबा पाएगी, अल्लाह ताला इन्हीं मुसलमानों की मदद करेगा। कुरान की बहुत सारी आयतें आई हैं। لَقَدْ كَانَ فِي يُوسُفَ وَإِخْوَتِهِ آيَاتٌ لِلسَّائِلِينَ, सूरह यूसुफ के बारे में बताया कि यूसुफ कुएं में डाले गए, बावड़ी में भाइयों ने डाला, लेकिन वही यूसुफ बादशाह बनकर वापस लौटे। मुसलमानों को हिम्मत दिलाई गई, कमजोर मुसलमानों को मजबूत किया गया कि डरो नहीं, मुस्तकबिल तुम्हारा है, तुम फतह पाओगे। जैसे बहुत सारी, इसके बाद इन्होंने यहां कुछ बातें नकल की हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुसलमानों को वक्तन फवक्तन खुशखबरी सुनाते थे। हमेशा एक बात याद रखें, चाहे वो खुतबा हों, चाहे जुमे के खुतबे देने वाले हों, चाहे वाइवीन हों, चाहे दावा करने वाले हों, मुसलमानों को हिम्मत दिलाते रहें, मायूसी की खबरें नहीं सुनाएं, ऐसा वैसा नहीं, कुछ बोलना चाहिए। लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुबारक थी, आप हज के मौसम में उकाज मजन्ना दुलमजाज के बाजारों में लोगों के अंदर तबलीग रिसालत के लिए तशरीफ ले जाते, तो सिर्फ जन्नत ही की बशारत नहीं देते थे, बल्कि दो टोक अल्फाज में इसका ऐलान भी करते थे, या अय्युहन्नास, ऐ लोगो, कूलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ्लिहू, ला इलाहा इल्लल्लाह कहो, कामयाब हो जाओगे, वतम लिकू बिहल अरब, सारा अरब तुम्हारे अंडर में आ जाएगा, वतदीनु लकुम बिहल अजम, और जितने अरब के अलावा हैं, अरब के लोग दोनों को बोलते थे, एक तो अरबी बोलने वाले को लोग अरब बोलते थे, जो भी अरबी नहीं बोलता था उसे वो लोग उमे, क्या बोलेंगे उसे, गुंगा। देखा, वो लोग अरबी किसी को नहीं आया तो उनकी लिस्ट में क्या है, वो लोग तुम्हें इच्छा अच्छा इंग्लिश बोलो, उर्दू बोलो, तमिल बोलो, लेकिन अरब के पास क्या है, आप गूंगे। तो दो ही उनके पास थे, कोई और तीसरा नहीं था, या तो अरब थे या तो अजम थे। अजम का मतलब क्या, जिनको बोलना नहीं आता। तो कहा कि अरब तुम्हारे, तुम अरब के बादशाह बन जाओगे, अजम तुम्हारे अंडर में आ जाएंगे। फैजा मुतुम कुन तुम मुलूकन फिल जन्ना, और जब तुम मर जाओगे, वफात पाओगे, तो जन्नत के अंदर बादशाह बनोगे। कितनी खुशखबरी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो लोगों को सुनाते थे। इसीलिए कहते हैं खब्बाब बिन अरत रदी अल्लाह अन, खब्बाब बिन अरत रदी अल्लाह अन, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काबतुल्लाह से टेक लगा कर बैठे हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उन्होंने कहा, खब्बाब बिन अरत ने, या रसूल अल्लाह, आप अल्लाह से हमारे लिए दुआ कीजिए। देखिए उधर अम्मार इब्न यासिर और वो सारी फैमिली सताई जा रही है, बिलाल जुल्म व सितम का निशाना बन रहे हैं, उमर
और दूसरे अबू बकर, ये क्या हालात हैं, आप अल्लाह से दुआ कीजिए। अल्लाह के नबी ज़रूर दुआ करते होंगे, लेकिन इन्होंने जो देखा आकर बयान किया। तो कहते हैं ये सुनकर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने टेका छोड़ दिया। क्या जो टेक लगाए थे वो सुनकर कौन सहाबी थे, वो दो बार बोला मैं याद रखना, वो खब्बाब बिन अरद। कौन थे? खब्बाब बिन अरद। इनकी बड़ी स्टोरी है, खब्बाब बिन अरद रज़ियल्लाहु अन्हु। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने टेका छोड़ा, आपका चेहरा लाल हो गया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़े शर्मीले थे। हदीस में आता है अशद्दु हयाअम मिनल अज़रा, कुंवारी औरत से ज्यादा अल्लाह के नबी शर्माते थे। कुंवारी औरत बोले तो, कुंवारी औरत बोले इंग्लिश में नहीं बाप, प्लान तो आपकी जबान बोलो, उसे क्या बोलते, सो शुक्री बोलते, क्या बोलते, अनब्याही बच्ची। अनब्याही बच्ची जितना शर्माती है जिसकी शादी नहीं हुई है, उससे ज्यादा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शर्माते थे। यानी बहुत सारी औरतें मसला पूछती थी तो अल्लाह के नबी उम्मुल मोमिनीन आयशा के हवाले कर देते थे। औरतें मसला पूछती थी, कोई औरत आती मेंसेस हैज का मसला पूछती, अल्लाह के नबी आयशा से कहते इनको मसला समझाओ। हाँ, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब गुस्से में आ जाते तो चेहरा लाल हो जाता, चेहरा लाल हो गया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, आपने फरमाया तुमसे पहले जो लोग थे उनको कमर तक जमीन में गाड़ कर लोहे की कंगियां उन पर चलाई जाती थी, गरम गरम कमर तक जमीन में गाड़ दिया जाता और उनको लोहे की बड़ी बड़ी कंगियां कौम उन पर चलाई जाती, गोश हड्डियों से निकल जाता। वो सबर करते, लेकिन तुम लोग सबर नहीं कर रहे हो, तुम लोग जल्दी कर रहे हो। और आसाब में लोहे की कंगियां कर दी जाती, लेकिन इस सख्ती के बावजूद भी वो दीन को नहीं छोड़ते थे। फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, फिर अल्लाह इस दीन को मुकम्मल करेगा यहां तक कि एक सवार सनआ से हज़रा मौत तक जाएगा। हज़रा मौत, सना, अभी भी सना यमन का कैपिटल है, वहां से हज़रा मौत तक सफर करेगा, उसको कोई नुकसान नहीं पहुंचाएगा, कोई नुकसान नहीं पहुंचेगा, और सिवाय अल्लाह के किसी का डर नहीं होगा, अलबत्ता बकरी पर भेड़िए का खौफ होगा। यानी अल्लाह के नबी से फरमाया कि इस्लाम गालिब होकर रहेगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये सारी बातें बताई, हालांकि उस वक्त के लोग कभी मजाक भी करते थे, जैसे सहाबा इकराम को देखते तो कहते देखो ये लोग दुनिया के बादशाह आ गए, सहाबा का मजाक उड़ाते, किंडल करना बोलते नहीं, सहाबा का मजाक उड़ाते और बोलते कि ये जल्द ही कैसर व किसरा फतह कर लेंगे। वो जमाने में दो ही बड़ी ताकतें थी, एक ईरान की और रोम की, कहा कि फतह कर लेंगे और उसके बाद वो सीटियां और तालियां बजाते थे सहाबा इकराम को देखकर। लेकिन सहाबा इकराम ने सब्र किया और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्हें सब्र दिलाते रहे कि एक वक्त ऐसा आएगा कि सहाबा इकराम गालिब होकर रहेंगे। तो इससे सबक मिलता है कि आप अगर दीनदार बन जाएं, आप दीन के लिए काम करने लगे तो लोग आपके साथ भी ऐसे ही करेंगे, लोग आपका मजाक उड़ाएंगे, ठट्टा करेंगे, लेकिन आप सब्र के साथ चलें, आपके जज्बात मजरूह होंगे, आपके एहसास जख्मी होंगे, लेकिन आप इन तमाम चीजों को बर्दाश्त करके चलें कि मैं अल्लाह के दीन का काम कर रहा हूं। तो जो चीजें सहाबा के साथ पेश आई, नबी के साथ पेश आई, वो आपके साथ भी पेश आएंगी, इसमें कोई ताज्जुब की बात नहीं है। लेकिन इसको वैसे ही हम फेस करें जैसे सहाबा इकराम ने फेस किया, और सहाबा इकराम को वो मिला, अल्लाह ने कहा कि वो सहाबा जिनको जन्नत की बशारतें दी गई, कम अज कम ऐसा ना हो, लेकिन हमें उन सहाबा की रफाकत तो मिलेगी, नबी की रफाकत तो हमको मिलेगी अगर हम इस दीन का हम काम करेंगे। बस यही वो असबाब थे जिनकी वजह से सहाबा इकराम
अब उन तमाम मुसीबतों के बावजूद सब्र और तहम्मुल से चले रहे। उसके बाद हमारे साथ एक तीसरा मरहला है। अब तक जो चीजें थी हमने पढ़ लिया कि पहले इस्लाम छुपे अंदाज में शुरू हुआ, चुपके चुपके जो लोग थे उनको बुलाते रहे। उसके बाद इस्लाम खुलकर बयान किया गया, फसदा मिमा तुमर वारिदानिल मुश्रिकीन। उसके बाद एक तीसरे मरहले पर हमारे पास इंशाअल्लाह कल बात होगी कि इस्लाम अब मक्के से बाहर निकल रहा है। अब तक कहां था? मक्के में था, जो भी हो रहा था मक्के के अंदर हो रहा था, लेकिन अब मक्के से हटकर बाहर ताइफ की तरफ जा रहा है, मदीने की तरफ जा रहा है। और इस्लाम मक्के से बाहर निकल रहा है तो वो क्या क्या हालात होते हैं इंशाअल्लाह कल की दरस में हम सुनेंगे। अल्लाह हम जब जो कुछ सुनते हैं उस पर जो भी अमल की बातें हैं अल्लाह ताला अमल करने की तौफीक दे। अल्लाह ताला हम सबको हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफाअत कुबरा हम सबको अता फरमाए। आमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।